एक जनगणना करा के चल गए बहरा मेहरारू फोन कर दिया आप फोन करके लागत दिया दागे का कह दिया कि चढ़ली जवानी अरे करले पारसानी और आम की कतरा में जला न हो चढ़ली जवानी मोर अरे करले पारसानी अरे आम की कतरा में जलन हो तैयारी में तो घरे आवो ना तो ये क्या बात है देखिए ना हमारे पैसे हमें ला बता हमारे शिष्य की तरफ से भी पुरस्कार आए और प्रेम प्रकाश यादव जी आपकी तरफ से भी आ गए महाराजों को सवा मतलब आपकी तरफ से बहुत बहुत पुरस्कार माता रानी शुभकामना है तो पहुंचा तो घरे आवला परल परती परल परती सैया जान गई लगारी आई बोला सारे हमर सारी अरे बिरजेश बाबू हो
चढ़ली